मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हमारे कबूतर आने वाले थे बाहर पंजाब से, तो हम जा रहे हैं रिसीव करने अपने कबूतर। आपको दिखाते हैं कैसे कैसे कबूतर हमने मंगवाए हैं। वीडियो में कंटिन्यू रहें और मेरे कबूतरों को शौक करें मैंने किस तरह के कबूतर मंगाए हैं। चलो देखिए भाई, पार्सल मिल चुका है, ये देखिए।